भाई ये मिक्सर जूसिंग, ब्लेंडिंग, टफ ग्राइंडिंग एंड चॉपिंग जैसे किचन के सारे काम करता है, वो भी सिर्फ हाफ मेहनत में। इसकी 550 वॉट की BLDC मोटर 1000 वॉट के मिक्सर के बराबर परफॉर्मेंस देती है। इसका ये ब्लेंडर एंड जूस जार सीड्स को क्रश किए बिना बढ़िया जूस बनाता है। इसके इस फिल्टर को रिमूव करके इससे तुम लस्सी, स्मूथीज या लार्ज क्वांटिटी में लिक्विड को ब्लेंड कर सकते हो। इस मिक्सर के यूनिक कोर्स मोड से भाई सिलवट्टे जैसा तगड़ा टेक्सचर मिलता है। इसके चॉपर जार से वेजिटेबल्स की चॉपिंग एंड मल्टीपर्पज जार से मसालों की टफ ग्राइंडिंग बढ़िया तरीके से होती है। इसका बेंटलेस डिजाइन, हैंड फ्री यूज एंड इसके मल्टीपल सेफ्टी फीचर्स इसको तुम्हारी किचन के लिए एकदम परफेक्ट बनाते हैं। चेक आउट डिस्क्रिप्शन फॉर लिंक एंड अदर डिटेल्स।